हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल बेटर हेल्थ एंड ग्रेटर वेल्थ में। दोस्तों, आज मैं आपके लिए एक ऐसी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन लाई हूँ जिससे ना सिर्फ बड़े ही बच्चे भी बहुत परेशान हो जाते हैं। हाँ जी दोस्तों, आप समझ ही गए होंगे कि मैं बात कर रही हूँ सर्दी से होने वाले जुकाम और खांसी की। आज हम सादा काढ़ा बनाएंगे जो बहुत ही असरदार है और जिसे आप अपने घर पर आराम से बना सकते हैं। तो चलिए इसे बनाते हैं। इसे बनाने के लिए हमें चाहिए अदरक, धनिया, 1 गिलास पानी और शहद। तो चलिए हम इसको बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले एक बर्तन लेंगे। एक बर्तन में 1 गिलास पानी डाल देंगे और इसको फ्लेम पर रख देंगे। और इसको गर्म होने के लिए छोड़ देंगे। जब पानी गर्म होने लगे तब इसमें 1 चम्मच अदरक, 1 चम्मच धनिया। दोस्तों देखिए, धनिया को मैंने 2 भाग में बराबर टुकड़ों में तोड़ लिया है। धनिया को डालेंगे और इसको अच्छे से खौलने देंगे। इसमें ज़्यादा कुछ ऐड करने की ज़रूरत नहीं। अगर आप चाहें तो तुलसी के पत्ते ऐड कर सकते हैं, बट अगर किसी बच्चे को तुलसी के पत्ते या किसी को तुलसी का टेस्ट पसंद नहीं हो तो ज़रूरी नहीं है। देखिए, पानी को खदकने दीजिए और पानी को जब तक खौलने दीजिए जब तक ये पानी 1 गिलास से आधा गिलास ना रह जाए, और इसको खौलने दीजिए। देखिए फ्रेंड्स, पानी खौल चुका है और जो हमने 1 गिलास पानी डाला था वो करीब आधा गिलास रह गया है। अब हम फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसको थोड़ा ठंडा होने के लिए रख देंगे। जब ये पानी थोड़ा सा गुनगुना हो जाएगा उसके बाद हम इसमें शहद ऐड करेंगे। अब ये पानी ठंडा हो चुका है। अब आप इस पानी को छान लीजिए और इस पानी को छानने के बाद आप इसमें 1 चम्मच शहद मिला दीजिए। दोस्तों, 1 बड़ा चम्मच शहद इसमें आप ऐड कर दीजिए। और ये शहद हमेशा पानी गुनगुना होने के बाद ही मिलाना चाहिए। अगर आप गर्म पानी में, खौलते हुए पानी में शहद मिलाएंगे तो शहद की सारी पौष्टिक तत्व नष्ट हो जाएंगे। दोस्तों, ये आपका काढ़ा बनकर तैयार है। तो आप इस काढ़े को बच्चों को दे सकते हैं, बड़ों को दे सकते हैं। 1 चम्मच बच्चों के लिए, 2 चम्मच बड़े। इसको अगर सुबह शाम पियेंगे तो गारंटेड आपका सर्दी जुकाम 3 दिन के अंदर खत्म हो जाएगा। दोस्तों, ये बहुत ही अच्छा और बहुत ही इफेक्टिव और बहुत ही आजमाया हुआ नुस्खा है। मैं चाहूंगी कि आप इसको जरूर ट्राई करें और ये कैसा बना, आपको कैसा लगा, ये हमें जरूर बताएं। थैंक यू फॉर वॉचिंग माय चैनल। दोस्तों, अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें।